यार मुझे शादी के पहले कुत्ते बहुत पसंद थे। अच्छा फिर? पर पता नहीं था कि शादी कुतिया से हो जाएगी। एक्सक्यूज मी, इधर कहीं ओयो है? आगे से राइट। अच्छा सुनो, हाँ चलोगी? अच्छा कुत्ते। अरे बस करो, कोई देख लेगा। अरे कुछ नहीं होगा, बस वहाँ से एक बार तुम हाथ हटा लो। प्लीज हो गया बस अब बहुत। अरे पागल, जल्दी हटा दे नहीं तो मैं एग्जाम में फेल हो जाऊंगा। हे भगवान, मुझे एक बॉयफ्रेंड दे दो। तुम कौन हो? मैं बॉयफ्रेंड हूँ। अच्छा तो तुम मेरा हर हुक्म मानोगे? हुकुम करो। मेरे मोबाइल में 500 का रिचार्ज करवा दो। हुकुम करो, बकचोदी नहीं। अरे ओ आई लव यू। भाई आई लव यू बोल रही है? हाँ, आई लव यू टू, आई लव यू टू। एक चोर चोरी करके घर से जा ही रहा था कि एकदम से बच्चे की आंख खुल गई और बच्चा बोला, स्कूल बैग भी ले जा कमीने, वरना शोर मचा दूंगा। डॉक्टर साहब, प्लास्टिक सर्जरी कराने में कितना खर्चा आ जाएगा? ऐसे ही 2-2.5 लाख। अच्छा, और प्लास्टिक हम दें तो? फूल है गुलाब का, नशा है शराब का। ए, मास्क लगा, ये क्या घर है तेरे बाप का? मैं किडनैप करने आया हूँ, तुम्हारी कोई आखिरी इच्छा? हाँ आखिरी इच्छा तो है। क्या है बोलो? मेरे बेस्ट फ्रेंड को भी किडनैप कर लो। तेरी यारी उम्र सारी साथ है, तेरी यारी उम्र सारी साथ है। आज चाय बनाते वक्त तुम्हारी याद आ गई, फिर अदरक को बहुत कूटा मैंने। कल 2 लोग आपस में लड़े ही जा रहे थे। फिर मैं वहां गई, मैंने उनको समझाया, भाई तब जाके मारपीट चालू हुई। आइसक्रीम ले लो। अरे भाई कौन है? भाई साहब चचेरे भैया है मेरे। अरे कौन? हाँ हाँ भाई साहब चचेरे भैया है मेरे। अरे भाई तुम समझ न रहे, कौन है? अबे भोसड़ी के चचेरा भैया है मेरा। अबे भोसड़ी के कौन? आइसक्रीम वाली कौन? चूतिया। अरे दिमाग खराब। कितने वाली? 10 वाली भाई? भोसड़ी के अपना एरिया में दिमाग खराब कर दिया।